अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम टू अनदर व्लॉग। कलाम घूमने के बाद अब हम लोग जा रहे हैं होटल चेक इन करने, क्योंकि रात हम लोगों को कलाम में स्टे करना है। दिस इज़ आवर होटल रूम। होटल बहुत अच्छा था, बहुत ही कन्वीनियंट था हर चीज़, बट पानी के अलावा, क्योंकि सर्दी बहुत ज़्यादा होती है तो पानी जो होता है वो फ्रीज़ हो जाता है, इसलिए पानी नहीं आता। ओह माय गॉड, माय गॉड, कोल्ड। मेहरान हीटर नहीं है। सेटल कर रहे हैं लोगों को, अभी एक बार हो जाए उसके बाद हीटर मिलेगा तो ना। मेरे ख्याल से क्या टेम्परेचर है? पता नहीं, -9 तो होगा। गॉड, आई थिंक 8 होगा। Very freezing out here today, mate. My God! Come. No, Vildan, don't move. It's very cold. Don't move. Mama. Yes. Dad. What do you want? क्या चाहिए? Hug. Bell. Okay. कह रहा बेड पे आके लेट जाओ। Mama, cool. हाँ? I milk. Back milk. Milk is here. खड़ा होने का फिर बिल्कुल दिल नहीं चाह रहा। आई डोंट नो हम बाहर कैसे जाएंगे। अभी थोड़ी देर में ये लोग बॉनफायर पार्टी करेंगे। इतनी सारी जैकेट्स पहना दी। चला ही नहीं जा रहा इससे। नो शूज। No more shoes. नो मोर शूज। आजो। उठा लो। मैं अंदर वाली जैकेट उतार थैला बना दिया उसे। ये सर्दी बहुत है, वो बोल नहीं पाता। दूसरा मेहरान की तबीयत खराब हो गई। बर्थडे थोड़ी है। सर्दी की आदत नहीं है ना। नींद भी आ रही है ना, थकावट हो गई है 2-3 दिन से। खाना कुछ भी नहीं। Are you hungry? कलाम रिवर से वापस आने के बाद यहाँ पर आए हैं डिनर करने के लिए, और बहुत भूख लग रही है। खाना आ गया है, दाल है, साथ में चिकन पीसेस है। तो ये चिकन पीसेस है ना? हाँ। बाबा खाना चाहिए। Okay. What? Eat. Okay, I'm giving it. With this, we can. एक आपकी और एक मैं। और कुछ चाहिए? नहीं। Papa. वाटर? Baba. तो गाइस हम लोग आ चुके हैं यहाँ बॉनफायर में। हाँ, वो मेरा तो आजा रेड राइडिंग हुड। वो तो बहुत डरता है फायर से।
Mama, put all the clothes inside the bag. Yes. Okay guys, तो हम लोग वापस आ चुके हैं। बॉनफायर नाइट थी, बहुत मज़े की, बहुत मज़ा किया हम लोगों ने और डिनर किया मज़ेदार सा, जिसमें थी दाल, चिकन। अच्छा था, खाना बहुत अच्छा था, बट कराची के टेस्ट से थोड़ा सा डिफरेंट था, क्योंकि हमें शायद वहाँ के खाने की आदत हो गई है, तो आप कहीं और का खाना खाओ तो थोड़ा सा डिफरेंट लगता है। और अ वेरी वार्म कोट एज यू गाइस कैन सी, और ये मैंने जाते जाते मैंने कहा अब मैं लाइव हूँ तो पहनना तो ज़रूरी है, तो मैं आज इसे बॉनफायर पार्टी पे पहन के चली गई। एंड इट वॉज अमेजिंग। 3 डेज़ का ट्रिप था, जिसमें हमने मालम जब्बा घूमा, बहरीन घूमा एंड कलाम घूमा। ओ माय गॉड, कलाम इज़ वर्थ वॉचिंग। ओ माय गॉड, अपनी लाइफ में नहीं भूलूंगी कलाम का विज़िट। तो नेचर आप वहाँ पे देखेंगे ना, हर आवाज़ से आपकी माशाल्लाह निकलेगा। लिटरली बहुत खूबसूरत जगह है और आप लोग ज़रूर जाइएगा। कलाम जो अभी तक नहीं गए, ज़रूर जाइएगा, बहुत मज़ेदार और बहुत हसीन जगह है। सुबह इंशाल्लाह निकलेंगे हम लाहौर के लिए, 1-2 दिन हम लोग लाहौर में रहें, उसके बाद फिर हम लोग वापस कराची के लिए जाएं। और अभी हमारे पास 12 बजे तक हीटर है, इसके बाद हीटर चला जाएगा। उसके बाद ये लोग कहते हैं कि हमें चालान लग जाता है अगर 12 बजे के बाद कोई भी हीटर ऑन होता है, क्योंकि यहाँ पे गैस नहीं है, तो ये सिलेंडर्स यूज़ करते हैं। तो एक मैं आपको इंटरेस्टिंग बात बताऊँ, नलकों में यहाँ पे पानी नहीं आता, क्योंकि ये लोग कहते हैं कि फ्रीज़ हो जाता है नलकों में, तो इसलिए इन्होंने हमें अलग से वार्म वाटर दिया है, शदीद गर्म करके दिया है, बट अगर आप उसमें हाथ डालो तो वो वार्म वाटर होता है, गर्म भी नहीं होता, लगता नहीं आई थिंक, क्योंकि सर्दी बहुत है। ये है हालात जी कलाम के, और सर्दी बेइंतहा है, पर मज़ा भी बहुत आ रहा है। मज़ा आ रहा है बहुत। हैरान लाइट नहीं है, फिर भी मेकअप हो रहा है क्योंकि निकलना है, और ब्लैंकेट के अंदर जाके मेकअप हो रहा है, एक हाथ में ग्लव्स पहन के मेकअप हो रहा है। इट्स सो कोल्ड, ओ माय गॉड, बहुत सर्दी है। लाइट भी नहीं है, हीटर भी नहीं है, गर्म पानी है थोड़ा बहुत, बस। No? Yes. Yes. पिक्चर का स्पॉट ढूंढने के लिए जा रहे हैं। लेट्स सी हमें कोई मिलता है या नहीं। यहाँ पे पहाड़ तो बहुत ज़्यादा नजर आ रहे हैं, लेकिन बहुत दूर है। खूबसूरत समा है, लेकिन बहुत दूर है, हमारी पहुंच से बहुत दूर। जा रहे हैं वापस, आखिरी दिन, एंड हमारा ट्रिप एंड कलाम का। कलाम इज़ मोस्ट फेवरेट इन माई लिस्ट जो बहुत ज़्यादा पसंद आया। और अभी हम फाइनली चेकआउट करके वापस जा रहे हैं, बहुत अच्छी मज़ेदार मेमोरीज लेके फैमिली के साथ। और हम एज यूजुअल लेट हो गए हैं। बाय बाय। नाश्ते में क्या है? ये क्या है? छोले। और ये क्या है? गोभी की सब्जी। आलू अंडा। आलू अंडा है। मैं क्या करूँ, पंजाबी पूरे के अंदर खाने। अभी नाश्ते का टाइम है, हलवा पूरी नजर आ रही है, हम लोग का अपना नाश्ता खाते हैं। मेरे बच्चे को कहाँ चाहिए? हाँ here. Show me your shirt. Show me your shirt. Show me your jacket. Wow, that is looking so handsome. Oh no, Atta Baba. Give me my this. What? Done?
1, 2, 3. Oh, Wilson, see, Mama. Chicken, where is chicken? Chicken है. मॉम ने एंजॉय किया ट्रिप को. मगर जिंदगी ज्यादा अजीज है भाई. मॉम की तबीयत थोड़ी सी खराब हो गई थी. ट्रिप कभी नहीं आएंगी सर्दियों में कभी भी नहीं. सर्दियों का अपना मजा है मॉम. बस ले लिया ना एक दफा मजा. बर्फ देख ली. अब नहीं देखनी. अब बर्फ नहीं देखेंगी. कभी भी नहीं देखेंगी बर्फ. कभी भी नहीं भाई. तो सर्दी बहुत. मैं तो जर्मनी भी जाऊंगी तो गर्मी में जाऊंगी. कहीं भी जाऊंगी कभी. जर्मनी में इससे डबल होगी सर्दी. मगर घरों में तो गर्मी. हाँ, अब वहाँ पे ये है कि घर में हीटिंग सिस्टम होते हैं. बाहर चाइना में भी हीटिंग सिस्टम था, लेकिन बाहर जब जाओ तो ऐसा होता था. घर के अंदर हीटिंग सिस्टम होता है, उससे ना बॉडी वार्म रहती है आपकी. तो घर के अंदर ज्यादा सर्दी है लिटरली बाहर से. हाँ, कमरों में हाँ ना? ज्यादा बाहर से ज्यादा कमरे में ज्यादा सर्दी है. सर्दी ठीक है बस. जो चीज उठाए उनमें वो बिल्कुल ठंडी. बिस्तर में गए तो 5 घंटे में ठंडे हुए कपड़े. हम लोग कपड़े टच करने से भी डर रहे थे. हाँ, सुबह मैंने पहनने के लिए कपड़े उठाए, इतने ठंडे यक हो रहे थे. फिर मैं सोचा इसको भी मैं कल रात को ब्लैंकेट में रख के सो जाती. मेकअप की एक एक चीज. मेकअप में मैं सीरम लगा रही थी. सीरम मेरे फेस पे जब लगा ना, ओ माय गॉड, इतना ठंडा ठंडा मुझे फील हुआ. गर्मी में लिटरली बहुत ज्यादा मजा आएगा. Bye bye. Say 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 I love you. Ashish bye bye. Bye bye. Wildan भी थक गया है. Bye bye. मेरा बेटा मेरा यहाँ इंतजार कर रहा है. लाइफ ऑफ अ मॉम ब्लॉगर. आप कहीं ज्यादा देर नहीं रुक के पिक्चर्स ले सकते. स्पॉट पे रुके हैं. बड़ी अच्छी जगह है खाने की. और आप देख रहे होंगे कि मेरे लेयर्स एक से एक करके कम हो रहे हैं, क्योंकि जैसे जैसे हम लोग सवाद से निकल रहे हैं ठंड कम होती जा रही है. कोट उतारा, फिर मैंने एक हाई नेक भी उतार दी. इसके बाद अभी 1-2 लेयर्स अभी भी बची नहीं. सो या दिस स्पॉट इज़ वेरी ब्यूटीफुल. सी खाना कब आएगा मेहरान? आने वाले ऑर्डर. क्या क्या ऑर्डर किया? अंडी और ये एक और लेयर उतार दी. विल्दान की भी उतार दी मैंने. हाँ, थोड़ा सा सफाई का ख्याल नहीं करते यार, लेकिन हम लोग करते हैं. जहाँ जहाँ गए हम लोगों ने सफाई का ख़ास ख्याल रखा है. बट ये देखें ना कितनी अच्छी खूबसूरत सी ये वादी है, और यहाँ पे आप हाल देखें कितना इन्होंने गंद मचाया हुआ है. बहुत दुख होता है. पूरा मैं दिखाती भी आई हूँ. कलाम, सवात, पाकिस्तान इज़ सो ब्यूटीफुल यार. ये हम लोग इस टाइम कहाँ खड़े हैं? सवात में जो पत्थर है. मैं बहुत डिसबैलेंस हो रही हूँ. मेरा तुम्हें लग रहा है कि मैंने 2-3 लेयर्स पहनी हुई अंदर. सी पतला होने का यही फ़ायदा होता है.
अच्छा है ना मौसम, ये जगह और ये वादियाँ और तुम और मैं। क्या नाम है इसका? क्या नाम है इसका? ये ना हाँ, नाशपाती। इसका नाम क्या है? कहाँ से हो? सवात से हो? उर्दू नहीं आता? क्या आता है? क्या क्या दीदी क्या चाहिए? दीदी कार। दीदी कार। ओके, दीदी कार। सो गाइस, खाना हमारा आ चुका है। ये मज़ेदार सी चिकन हांडी है, सीख कबाब है, सैलेड है, नान रायता है और अभी हम मज़े से खाने वाले हैं। ये सारे लाइन से हट्स बने हुए हैं, बहुत अच्छी जगह है बैठ के खाने के लिए। ये बहरीन से थोड़े आगे जाके है मेहरान, बहरीन शायद। हाँ, बट दिस इज़ इन सवात। और सवात वैली है शिद्रा। यस, सवात वैली। और ये देखें जी, कितने अच्छा खूबसूरत समा के साथ। कैसा यामी खाना? ट्राई करके बताओ। Vildan, what do you want to eat now? You want to eat chicken? No. Kebab? Kebab? You want to eat kebab? Okay, eat. This is your lunch. Eat. Bread. Bread? Okay, eat bread. Car. Bread. Car? Eat bread. Eat. Is going to end here और हम लोग जा रहे हैं लाहौर सवात छोड़ के। अभी इस टाइम हम खड़े हैं रिवर सवात रेस्टोरेंट में और ये थे हमारे टूर गाइड और जिन्होंने हमारा सब कुछ लाइक ट्रैवल वगैरह सब ऑर्गेनाइज किया, मैनेज किया। बहुत ज़बरदस्त रहा एक्सपीरियंस हमारा इनके साथ। अगर आप लोगों को इनको लाइक बुक करना है, अगर आप लोग इंटरेस्टेड हैं पाक टूर के लिए, पाकिस्तान बहुत खूबसूरत है। मैं फर्स्ट टाइम मैंने ट्रैवल किया पाकिस्तान में, बहुत ज़बरदस्त। विंटर्स के लिए क्या बेस्ट है? विंटर्स के लिए कलाम और कश्मीर भी बेस्ट है और सवात भी बेस्ट है। तो अच्छा, अब जैसे विंटर्स खत्म हो रहे हैं, समर्स, हाउ अबाउट समर्स में हुंसा वैली जाएं, ठीक है, कुमराट विजिट करें, कश्मीर कैलाश वैली विजिट करें। अच्छा, ये प्राइजेज एंड ऑल डिटेल्स अगर किसी को करनी हो तो कैसे आपसे रब्ता करें? वो कांटेक्ट कर सकते हैं, डीएम कर सकते हैं। हम इंस्टाग्राम पेज पे अच्छा, मैं यहाँ पे इंस्टाग्राम पेज इनका लिंक मेंशन कर दूंगी डिस्क्रिप्शन में और यहाँ पे इनका इंस्टाग्राम पेज भी मैं मेंशन कर दूंगी। आप वहाँ पे जाके इनसे प्राइजेज एंड ऑल सब कुछ डिस्कस कर लीजिएगा एंड वेरी रीजनेबल प्राइस पे ये बड़े अच्छे ज़बरदस्त ट्रिप्स ऑर्गेनाइज करते हैं। तो आप अपना ना कैमरा खोल के अपनी बैक पॉकेट में रखिए। और मैंने ऐसा बहुत दफा किया है। तो ऐसे करके भी पता चलता है, सारे नज़ारे पता चल जाते हैं। बाय बाय इस्लामाबाद, रावलपिंडी। बाय बाय। यहाँ पे जी हमने थोड़ा आधे घंटे का ब्रेक लिया है। यहाँ पे कुछ खाने पीने के लिए रुके हैं, काफ़ी अच्छे अच्छे रेस्टोरेंट्स हैं यहाँ। थैंक गॉड यहाँ पे मैकडॉनल्ड्स मिल गया, तो अभी हम लोग यहाँ पे मैकडॉनल्ड्स लेने के लिए आए हैं। मेरा मास्क मिसप्लेस हो गया है तो मैं अंदर नहीं जा सकती। युसरा और मेहरान लोग गए हैं अंदर ऑर्डर करने के लिए। लेट्स सी वो मेरे लिए क्या लाते हैं। और यहाँ पे भाई खूब माहौल बना हुआ है। यहाँ पे कहीं डांसेस हो रहे हैं, कहीं कुछ हो रहा है, कहीं मज़े हो रहे हैं, कहीं फायर बलून उड़ाए जा रहे हैं। बड़ा फन शोल मेला लगा हुआ है। What do you want to eat? Fries and and what else do you want? Chicken and McDonald's after so many days. कढ़ाइयाँ, टिक्के, कढ़ाइयाँ, सीख कबाब, बोटियाँ खा खा के थक गए। मैकडॉनल्ड्स खाएंगे हम, मजेदार। फिलिपिनो क्रंच चिकन व्हाटएवर बर्गर
और हम तीनों ने ये ऑर्डर किया और ये हमारे घर की बच्ची हैं, इन्होंने हैप्पी मील ऑर्डर किया है। हैप्पी मील खाती है। शो मी योर टॉय। और मेहरान पता नहीं कहाँ चले गए। यहाँ पे और भी बहुत सारे ऑप्शंस हैं, तो मेहरान वो लेने के लिए गए बिकॉज उन्हें मैकडॉनल्ड्स बिल्कुल नहीं पसंद है। हैलोपिनो बर्गर बताएं कैसे है? ये मैंने नया एक्सप्लोर किया है। हाँ अच्छा है। ना, बहुत मजे का है। मैं आपने बोलता हैप्पी मील का बर्गर कैसा है? आप लोग के बर्गर सबसे अच्छा। अभी सरप्राइज खा लूँ। ओह वेरी सिंपल, सिंपल और अच्छा। Say bye everyone. अच्छा जी, after this beautiful 4 days trip to Sawat and Kalam, we are now off to Lahore. और लाहौर में हम लोग 1-2 दिन stay करने वाले हैं. See you guys. If you guys like this video, give it a big thumbs up and also do subscribe to my channel and do follow me on Instagram. Allah Hafiz.